दोस्तों अक्सर हम सुबह उठने के लिए अपने मोबाइल में अलार्म लगा लेते हैं, लेकिन फिर होता क्या है कि मोबाइल के अलार्म को बंद करके वापस सो जाते हैं। तो लोगों की इस आदत को देखते हुए एक ऐसा गैजेट बनाया गया है जिसमें आपको सबसे पहले अलार्म सेट करना होगा और जब ये अलार्म बजने वाली होगी तो उससे ठीक 5 मिनट पहले ये गैजेट अपने आप को आपके ही रूम में कहीं जाकर छुपा लेगा। उसके बाद जोर जोर से अलार्म बजने शुरू कर देगा और ये गैजेट आपको मजबूर कर देगा कि आप सुबह उठो और इस गैजेट को ढूंढकर अलार्म बंद कर दो। और अगर आप अलार्म बंद नहीं करते हैं तो ये आपको